Hello student, how are you all? I hope you are staying fit and fine. Dear student, in a previous class we have done book read page number 2 sound of A at and F word. Okay student, and today we will read sound of I. I को हम क्या बोलेंगे? फॉर्मेशन ई, फोनिक साउंड में आई ई. ओके स्टूडेंट, इन तो क्या बोलेंगे हम? ई न इन. ईट इट. आई रिपीटेड, ई न इन, ईट इट. ओके, लेट्स स्टार्ट. रिलेटेड इनवर्ड and outward. First, ब इन, ई न, ये क्या बन गया? इन. और ये है ईट. अब हमें इस वर्ड को हम अलग बोलेंगे और देन लास्ट टू वर्ड्स अलग. कॉन्सोनेंट साउंड्स जो बीच में है वो क्या है? वॉवल साउंड एंड देन अगेन कॉन्सोनेंट साउंड. बी ब इन बिन, ड इन डिन, फ इन फिन, प इन पिन, क इन किन, ट इन tin, and last v in win. Okay student, I repeated. B in bin, d in din, f in fin, p in pin, k in kin, t in tin, and last v in when. इट वर्ड इट. इट से क्या वर्ड्स बनेंगे हमें? टोटल 3 वर्ड्स में हमारा कंप्लीट हो जाएगा वर्ड्स. ब ईट बिट, ल ईट लिट, फ ईट फिट, प इट इट. इट साउंड सब में आ रही है, सिर्फ हम आगे का वर्ड बोल रहे हैं. प इट पिट, स इट सिट, क इट किट, ह इट हिट. ओके स्टूडेंट, आई रिपीटेड. ब इट बिट, ल इट लिट, फ इट फिट, प इट पिट, स इट सिट, क इट किट, ह इट हिट. Okay student, so do your work neat and clean in your notebook sound of I. Okay student, and 5 times read. Okay, Jai Gurudev student.